मित्रों, मैं डॉक्टर द्वारिका सिंह, होम्योपैथिक कंसल्टेंट एंड फिजिशियन। मैं विगत 35 वर्षों से अधिक से प्रैक्टिस कर रहा हूं और मैं DHMS बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर से और DI होम और MD डिग्री ब्रिटिश इंस्टीट्यूट से लिया हूं। मैं आप लोगों के बीच आज बेल्चिंग पर, इरिटेशन पर अपना कुछ दवाओं को बताने की कोशिश करूंगा जिससे आपको लाभ हो सके। तो ये बेल्चिंग की दवाएं हैं, इसको एक बार आप देख लें और फिर इसको मैं डिस्क्राइब करता हूँ। अगर एक्रिड बेल्चिंग हो, एक्रिड कड़ुआ, तो कार्बोवेज, लाइकोपोडियम और रोबिनिया, कार्बोवेज, लाइकोपोडियम और रोबिनिया मेडिसिन होगी। और अगर अल्कोहल लेता हुआ पेशेंट है, इन एल्कोहलिक पेशेंट, उसमें उसको सल्फ्यूरिक एसिड उसकी दवा होगी, एसिड सल्फ या सल्फ्यूरिक एसिड उसको कहते हैं। अगर अल्कोहल से बढ़ता हो तो चाइना और कैमोमिला उसकी दवा होगी। अगर बीटर बेल्चिंग होता है, कड़ुआ उसको डकार आता है, तो उसमें ये 6-7 दवाएं हैं, कैमोमिला, चाइना, मर्कसाल, नेट्रमसल, नक्सबोमिका, पोडोफाइलम और पल्स। ये आप इसको सेपरेटली डॉक्टर से मिल करके सलाह लेकर के इसको लीजिए। खाना खाने के बाद, आफ्टर ईटिंग, खाना खाने के बाद अगर डकार आता हो, बीटर डकार, कड़ुआ डकार, तो आप लाइकोपोडियम लें। अगर खाना जो है गले तक आ जाता हो फूड, तो आप उसमें लाइकोपोडियम और नेट्रम सल्फ चलावें, इससे फायदा होगा। मासिक के दौरान अगर होता है तो सिपिया उसकी दवा होगी। रिच फूड खाने से, रिच फूड जैसे पकौड़ी, ये फैटी चीजें खाने से अगर होता हो तो फेरममेट दवा होगी। नाइट में, रात में अगर बेल्चिंग होती हो और डकार आता हो तो बीटर डकार, तो पल्सेटिला उसकी दवा होगी। अगर सावर खट्टा डकार आता हो, खट्टा डकार में नक्सबोमिका और सल्फर, खट्टा डकार में नक्सबोमिका और सल्फर दवा होगी। फैट खाने के बाद अगर खट्टा डकार आता हो, फैट खाने के बाद, फैटी चीज, तली भुनी चीजें खाने के बाद अगर खट्टा डकार आता हो तो पल्सेटिला और सिपिया। अगर दर्द वाले जगह पर प्रेशर से, कहीं दर्द शरीर में हो और वहां प्रेशर करने पर, दबाने पर अगर आप कड़ुआ डकार आता हो तो उसकी दवा होगी बोरेक्स उसकी दवा होगी। और स्टमक में, पेट में दबाने पर अगर बेल्चिंग होती है, खट्टी डकार आती है, तो उसकी दवा होगी सल्फर। पानी पीने से, पानी की तरह से पानी आता हो गले में, तो उसकी दवा होगी मर्कसाल। पानी की तरह से टेस्ट आता हो तो नेजाट्रिफाइलम, पानी की तरफ से टेस्ट आता हो तो नेजाट्रिफाइलम, ये दवाएं होंगी। I can again talk in the English for the English viewers. I today discuss about the belching or irritation disease. In this disease, you can take following medicines. This is in front of you. If belching or irritation of acrid type, Carbovage, Lycopodium robinia. Carbovage, Lycopodium robinia will be medicine. In alcoholic patient, sulfuric is the medicine. From alcoholic taking,
eructation, the China and chamomilla will be medicine. If the eructation is bitter, then chamomilla, China, Marxal, Natrum sulf, Nux, Podo, Pulse, a medicine. This medicine will be used. After taking this opinion of doctors, you can take within these medicines. After eating, if after eating belching occurs, lycopodium will be medicine. Foot come up on the throat, in that type of disease, lycopodium and natrum sulf will be the medicine. During the menses, if eructation occurs or belching occurs, you can give sepia. After taking rich food, if occurs belching, you can take Ferromet. In night, if belching occurs, you can take pulsatilla medicine. If the sour eructation, in this type of complaints, you can use Nux vomica and sulfur. After taking fat food, if the sour eructation, pulsatilla and sepia will be the medicine. Painful parts, pressure on painful parts. In the body, anywhere is painful, and after pressing that, if the eructation occurs, the borax will be the medicine. From pressure of stomach, if belching occurs, sulfur will be the medicine. Of water taking, if occurs, Marxal will be the medicine. Taste like water belching or eructation, if present, Najatriphyllum will be medicine. These are medicine you can use in lower potency for the better benefit, 3 or 6, 4 times in a day. If not found in the market, these potencies, you can take it in 30, 3 times in a day. Within few days or few months, you take relief, and after that you can take cure. Thank you very much.